अस्सलाम वालेकुम। आप लोग हर मज़हब में देख लें, इंसानियत है सबसे पहले और दूसरे नंबर पे इखलाक है। सो गाइस प्लीज़ इंसानियत और इखलाक का ख्याल करें। इन चीज़ों की हम मुसलमानों में बहुत ज़्यादा कमी है। हमारा पूरा मज़हब इंसानियत पे बेस करता है, लेकिन आजकल हम लोग अपने कामों में इतना उलझे हुए हैं कि हमें दूसरों का ख्याल ही नहीं है। दूसरों की तकलीफ़, दर्द या किसी के हम काम ही नहीं आते हैं, बस अपने काम में से काम रखते हैं। सो प्लीज़ कोशिश किया करें कि दूसरों के काम आएँ।